हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एसआर ट्रिक्स। आज हम बनाएंगे सर्दी खांसी जुकाम के लिए देसी काढ़ा। उसके लिए हमें चाहिए 1 गिलास पानी। ये हमने एक बड़ा गिलास पानी लिया है, ये वाला। इसको हम गर्म करेंगे, पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें डालेंगे हम इन चीज़ों की हेल्प से काढ़ा बनाएंगे। पहले हम अपना पानी गर्म होने देंगे। देखिए पानी में उबाल आने वाला है। इसमें हम डालेंगे बताशे, 4 से 5 बताशे हैं, अदरक, 3 लौंग, 4 काली मिर्च, 1 छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, मेथी दाना, अजवाइन। सबसे पहले हमने इसमें बताशे डाल दिए, अजवाइन, मेथी दाना, दालचीनी, छोटी बड़ी इलायची। थोड़ा कूट कर डालेंगे छोटी बड़ी इलायची को। इलायची को हमने कूट लिया हल्का सा। इसको हम जब तक खदकाएंगे जब तक कि आधा गिलास पानी ना रह जाए। अदरक हमने कद्दूकस कर लिया है, पूरा 1 इंच टुकड़ा इसमें कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें बची हुई काली मिर्च और लौंग भी डाल देंगे। अब इस काढ़े को हम बीच बीच में हल्का हल्का चलाते रहेंगे जिससे सब चीजें अच्छे से मिक्स होती रहेंगी। इसको तब तक खदकाना जब तक ये पानी आधा ना हो जाए। देखिए ऐसे पक रहा है। तो देखिए कितने अच्छे से काढ़ा पक रहा है। तो इसको हमें और पकने देना है। जितना ज़्यादा ये काढ़ा पकेगा उतना ही ज़्यादा इसका असर होगा। खांसी जुकाम बुखार में ये काढ़ा बहुत हेल्पफुल है। दवाई से भी अच्छे से काम करता है। उससे कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। इस काढ़े में हम तुलसी के पत्ते भी अगर ऐड कर दें तो बहुत ही बेनिफिशियल होता है। बट आज संडे है इसलिए हमने तुलसी के पत्ते ऐड नहीं किए हैं। अब इसे थोड़ा पक चुका है, इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती ऐड करेंगे। इसे हम 1-2 बार और बीच में चला देंगे जिससे अच्छे से मिक्स होता है। अभी पानी करीब आधा रह गया। इसको हम गैस को बंद कर दें, उसको 2 मिनट रखा रहने देंगे, फिर इसको छानेंगे। गैस बंद कर दिए, 2 मिनट तक इसको रखा रहने देंगे। अब हम इस काढ़े को छान लेते हैं। इस काढ़े को गरम गरम पीना चाहिए और इसको पीकर थोड़ी देर मुंह ढककर लेट जाना चाहिए। तो ऐसा करने से काढ़ा ज़्यादा असर करता है। आप भी अपने घर पे काढ़ा ट्राई कीजिए। आपको सर्दी जुकाम बुखार है, काढ़ा आपको बहुत असर करेगा। देखिए इसका कलर देखिए, आधा गिलास रह गया है। ये बहुत ही हेल्पफुल है सर्दी जुकाम को ठीक करने में। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड कमेंट करके बताएं कि आपने काढ़ा बनाकर पिया और पिया तो कितना आपको फ़ायदा मिला।